ਕਰਦੇ ਨੇ ਜੋ ਵੀ ਮੰਗਾ ਮੈਨੂੰ ਸਰਕਾਰ ਅਤਾ ਕਰਦੇ ਨੇ। ਹਰ ਇੱਜ਼ਤਾਂ ਦਾ ਸਦਾ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਗਲ ਵਿੱਚ ਰਹਿਣਾ, ਹਰ ਇੱਜ਼ਤਾਂ ਦਾ ਸਦਾ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਗਲ ਵਿੱਚ ਰਹਿਣਾ। ਉਹਨਾਂ ਖੁਸ਼ਬਖਤਾਂ ਦਾ ਨਾ ਮਰ ਕੇ ਵੀ ਜ਼ਿੰਦਾ ਰਹਿਣਾ, ਜਿਹੜੇ ਆਕਾ ਦੀ ਸਨਾ ਕਰਦੇ ਨੇ ਜੋ ਵੀ ਮੰਗਾ ਮੈਨੂੰ ਸਰਕਾਰ ਅਤਾ ਕਰਦੇ ਨੇ, ਜੋ ਵੀ ਮੰਗਾ ਮੈਨੂੰ ਸਰਕਾਰ ਅਤਾ ਕਰਦੇ ਨੇ। ਆਪਣੇ ਮੰਗਤੇ ਨਾਲ ਪਿਆਰਾ का बड़ा कर दे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों और बुजुर्गो नाज़रीन, तुहाडे सामने अगली वीडियो का नाज़र देख रहे हो। तुहाडे सामने असीं एक जिहड़ा ना अलसी पिन्नी यानी कि जिहड़ी सर्दी के मौसम वास्ते हुण इस टाइम नवंबर का महीना जिहड़ा ना चढ़िया होया और उहदे वास्ते ये बड़ा ही बेहतरीन तो ज़बरदस्त टेस्टी तो एक बेहतरीन ताकतवर नुस्खा है जिहड़ा कि बगैर किसी वजह तो भी खाया जा सकता है, तो बगैर वजह तो खा के भी ज़बरदस्त फ़ायदा हासिल किया जा सकता है। और ये अलसी पिन्नी है, अलसी पिन्नी बनाने का तरीका तुहानूं दस्सांगे और आइटमां दे जिहड़ियां ने तुहानूं दस्सने आ। सब तो पहले मेन चीज़ अलसी, तुखम अलसी है, इहनूं अलसी भी कहा जाता है, इहनूं मुख्तलिफ चीज़ां ज़बानां दे विच भी इसका नाम जिहड़ा ना वो लिया जाता है। और अलसी कम अज़ कम अलसी लवांगे तकरीबन आधा किलो अलसी होएगी, आधा किलो अलसी। और अगे अखरोट मगज़ अखरोट लवांगे यानी कि अध पा इन्हां दा मगज़ जिहड़ा ना होना बेहतर है। और इस अगे मूंगफली है, आधा पाव मूंगफली इन्हां दा मगज़। और इस तो अलावा आगे सौंफ है और तकरीबन आधा पाव जो ना वो सौंफ का वजन होना चाहिए। इस तो अगली आइटम जी है काजू है और काजू का भी वजन भी 100 ग्राम। और इस तरह मगज़ बादाम गुड़बंदी और इन्हों का वजन जरा भी वो भी 100 ग्राम होना चाहिए। और इन्ह सारिया चीज़ों अलहदा अलहदा पाउडर बना के ते इहदे विच जिहड़ा शामिल गुड़ करांगे असीं, लेकिन गुड़ भी शामिल किया जा सकता है। अगर इहदे तो अलावा असीं शहद इस्तेमाल करिए तो शहद भी किया जा सकता है। अगर शहद तो अलावा अगर इस दे अंदर मिश्री का कवाम बना दिए तो वह भी बेहतर है, ठीक है। लेकिन सब तो बेस्ट जिहड़ा ना वो मौसम के लिहाज नाल गुड़ अच्छा है या फिर शहद अच्छा है। लिहाजा असीं इहदे विच गुड़ शामिल करांगे और इन्हां सारियां चीज़ों हुण असीं अलहदा अलहदा जिहड़ा ना वो इन्हां दे बीज कढ के मगज़ कढ के और इन्हां सारियां चीज़ां दा पाउडर बनाने आ और वो तुहाडे सामने जिहड़ा ना वो पेश करांगे और वो सारा ये फार्मूला तैयार करांगे। और सर्दी का बेहतरीन तोहफा है और ये सानू छोटियां वड्डियां नू हर उम्र दे विच इस्तेमाल किया जा सकता है। और बहुत टेस्टी तो बड़ी ज़बरदस्त बड़ी आला किस्म की ग़िज़ा है। और इसनूं हुण असीं सारा क्लीयर करने, इहनूं साफ करने, पीसने, इहनूं बनाने जी। माशाल्लाह असीं सारियां चीज़ां तैयार कर लियां ने, हर चीज़ हर आइटम जिहड़ी ना कुट के तैयार कर ली है। अलसी और अगे मगज़ बादाम, मगज़ अखरोट, मूंगफली, काजू, सौंफ और गुड़ नूं असीं पहले बारीक किया, बारीक करके ते थोड़ा जिहा पानी शामिल किया, शामिल करके हुण असीं इहनूं अग ते रखने आ। हाँ जी माशाल्लाह देखो जी मिठा बन रहा चाह बहुत वधिया हो गया। ताकि ये गुड़ जरा ना वो अच्छी तरह हल हो जाएगा, मिक्स हो जाएगा सही। पकाने के बगैर जरा ना वो मिक्स नहीं होता।
ਨਾਲੇ ਦਾ ਕਵਾਮ ਬਣ ਜਾਏਗਾ। ਕਵਾਮ ਬੰਦੇ ਨੂੰ ਬਹੁਤ ਬਿਹਤਰ ਲੱਗੇਗਾ। ਉਹਦੇ 'ਚ ਮਿਕਸ ਜਿਹੜਾ ਨਾ ਉਹ ਸਾਰੇ ਸਮਾਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਸਹੀ ਹੋ ਜਾਏਗਾ। हाँ जी, बिल्कुल तकरीबन जड़ा ना बिल्कुल तैयार हो गया। क्योंकि अग जी अगर थोड़ी जहा भी चूल्हा तेज करने फिर सारा बाहर आ जाएगा। ज़्यादा बहुत जबरदस्त बन गया और इनू हम असी उतार देने। ਹੁਣ ਅਸੀਂ ਆ ਦੇਖੋ दूसरा बर्तन रखा देसी घी ये शामिल किया। देसी घी जितना थोड़ा जा नरम हो जाता और इस और जिहड़ा अलसी पाउडर सब तो पहले इहदे विच शामिल करने। अलसी आँच ते थोड़ी देर जिहड़ा ना भुन लेने, ब्राउन कर लेने हल्का जा, क्योंकि ज़्यादा ब्राउन नहीं करना। ये अलसी पिन्नी बड़ी टेस्टी तो बड़ी मज़ेदार बनती। तकरीबन जी ना ब्राउन होगी, हल्की ब्राउन करनी बिल्कुल। और इहदे विच हुण असीं जिहड़ा गुड़ की चास बनाई हुई वो इहदे च पा दिन्ने। बिस्मिल्लाह। चूल्हा जरा बिल्कुल हल्का कर देना। और इहदे नाल ही हुण साडा बाकी दी आइटमां जिहड़ियां ने ओह शामिल कर देने। मगज अखरोट, काजू, मूंगफली, मगज बादाम, सौंफ, हाँ जी माशाल्लाह मिक्स हो गया अच्छी तरह, बहुत वधिया बन गया काम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लो जी अलसी के पिन्ने जिहड़े ने वो तैयार हो गए ना, इस तरह ही। बिस्मिल्लाह। हाँ जी तुसीं देखिया माशाल्लाह कि बहुत ही आलीशान तो बड़ी ज़बरदस्त चीज़ बन गई, जरा कि सर्दियों का तोहफा ते बहुत ही ज़बरदस्त पावरफुल ताकत जिस्म के हर हिस्से वास्ते और घर के हर फर्द वास्ते
बेहतरीन ते बहुत अच्छी ते बड़ी वधिया। ये अलसी दी पिन्नी ते कमाल दा तोहफा, इहदे च कोई शक नहीं है। ये खान का तरीका यह है कि अगर एक तो दो पिन्नियां जड़ियां ने वो खा के ते इस तो बाद एक गिलास दुध का इस्तेमाल किया जाए, ये बहुत ही ज़बरदस्त जी ना वो अच्छी चीज़ है। और बेहतर है कि इनू रात सोने वेले खाया जाए तो ज़्यादा अच्छा है। मेरा उम्मीद है कि मेरे दोस्तों भरावां सारिआं नूं वीडियो अच्छी लगी होगी। इनू लाइक करियो, शेयर करियो, सब्सक्राइब करना बिल्कुल नहीं भूलना। इंशाल्लाह अगली वीडियो ना फिर मिलांगे। इजाज़त, अल्लाह हाफिज़, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू।